Guys, see the wrapping of this bike. भाई साहब इसने कान के पत्ते फाड़ दिए भाई। वो कोच वाली फीलिंग आ रही है। ये भाई जा रहा है शराफत से अभी आग लगाएगा आगे जाके। भाई साहब चीखे निकाल दी, चीखे। प्रॉपर पंजाब में राइड कर रहे हैं हम लोग, मतलब ऑलमोस्ट 200 चली की देरी भी है। सही है, सही है। बहुत ही बढ़िया भाई, बहुत। एक भाई का दूसरे भाई के लिए प्यार। कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस ये चलाने का? बहुत बढ़िया, बस थोड़ा सा हाइट ज्यादा नहीं, ड्रैग नहीं हो रहा इसमें। अच्छा, तो बेसिकली भैया ने अभी ये जो छोटी सी रोड रोलर कहते हैं इसको, छोटा सा वो चलाया भाई ने। तो भाई अब चल के हम रोड रोलर के ऊपर अब चला रहे हम क्या रोड रोलर। बढ़िया लग रहा है भाई। यार मैं तो राइड कर रहा था, यहाँ कैसे आ गया? क्या प्यारी राइड थी यार, क्या प्यारी राइड थी। तो गुड मॉर्निंग एवरीवन। यार बहुत ही बढ़िया सपना देख रहा था मैं, और मैं सपने में देख रहा था मैं राइड कर रहा हूँ और फ्लाई बाइस से फ्लाई बाइस जा रहे हैं। मज़ा आ रहा था यार। तो मेरा मन कर रहा कि राइड पे चलते हैं। तो एक काम करते हैं यार, राइड पे चलते हैं और सारे फ्लाई बाइस जो आज सपने में देखा है वो सारे फन करते हैं। ठीक है, मिलते हैं आपसे जल्दी राइड पे। सो गाइस, बाइक स्टार्ट हो गई है, स्कूल स्टार्ट हो गई है, वी आर जस्ट लीविंग फॉर द राइड नाउ। सो बस आपको अब रोड पे मिलते हैं। गाइस पता है क्या, सुपर बाइक्स के साथ ना ये बड़ा प्रॉब्लम रहता है कि डॉग्स एक्चुअली आई डोंट नो दे गेट अट्रैक्टेड और दे गेट स्केयर्ड। तो जनरली क्या होता है कि व्हेन आई एम अराउंड दीज डॉग्स, तो मैं मतलब अपना एक्सीलरेशन एकदम कम कर देता हूँ सो दैट इनको प्रॉब्लम ना हो कोई। तो सचिन भाई हमारा अभी वेट कर रहे हैं, सचिन भाई से जाके मिलते हैं यार। बेचारे वो उनको रिफ़िल भी कराना है, मैं तो कल अपना रिफ़िल करा लिया था मैंने। ये स्टेडियम आ गया गाइस, मोहाली स्टेडियम। किधर है भाई? सचिन किधर है भाई? भाई लाइटों तो किस तरह है? लाइटों पे तो खड़े हैं हम। अरे तू वो आगे वाली खड़ा है जो सोसाइटी के सामने है। यार मैं तो इधर खड़ा हूँ, जो हाउसिंग बोर्ड के पीछे, जो हाउसिंग बोर्ड के पीछे वाला जो है। भाई जल्दी आ रहे, गालियां पड़ेंगी मेरे को। कमिंग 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 कमिंग। क्या रे भाई, जल्दी आ रहे, गालियां पड़ेगी यार। तो अभी हम लोग जा रहे हैं अपना मीटिंग पॉइंट पे। ऑलरेडी थोड़ा सा लेट हो चुके हैं। सुबह सुबह मौसम, ठंडी ठंडी हवा, गाइस नेक्स्ट लेवल मज़ा आ रहा है। सामने की तरफ हमारा घर है।
गाइस स्टार्ट कर रहे हैं, अब निकलने लगे हैं बस। चलो जी, जय माता दी, लेट्स गो। अभी का प्लान वही है जो आपको मैंने बताया था। अभी राजपुरा जा रहे हैं, यहाँ से फिर हम लोग निकलेंगे अम्बाला की तरफ। उसके बाद जाके फाइनली डिसाइड होगा कि किधर जाना है आगे। लेट्स सी। सो हमारे ग्रुप में भी 3-4 बाइक्स ऐसी हैं गाइस जो मतलब विद साउंड क्रेजी। जस्ट लिसन टू इट, वाओ। भाई मैं सीधा निकल गया था यार, मुझे लोकेशन नहीं पता, कुछ नहीं पता। देख रहे वो कोच वाली फीलिंग आ रही है। हाय, गुड मॉर्निंग ब्रदर। लोकेशन भेजो नहीं करी जाओ भाई, लोकेशन जब भेजी उसके बाद मैं तो राजपुरा था ना, उसमें वहाँ से वापस आया हूँ। अब उधर सीधा निकल गया था राजपुरा की तरफ। 2 बंदे के साथ लेके चला। तेरी जो लाइव लोकेशन डाली वो वही वापस दिखा रही थी, वही वाली छत चौक वाला। 70-80 किलोमीटर चलेंगे। सचिन भाई पहले बताओ किधर जाना है हमको, लोकेशन पहले बता दो, वही पहुंच गया। अब नहीं जाओगे कहीं भी आप। सो गाइस, मॉर्निंग के अंदर साउंड का मजा आ रहा है पूरा। भाई इसकी भी अलग ही आवाज है। हो जाए। Guys, see the wrapping of this bike looks so beautiful, man. नहीं, झूठ बोल रहा है। So ये हमारा फ्रेंड है निखिल, सॉरी इसका नाम है ब्रिजेश। हमारे राइड के भी जो तूफान है वो पीछे से आएंगे। वाओ भाई साहब, इसने तो कान के पर्दे फाड़ दिए भाई। मेरे को साइन दे रहा था कि आगे आजा साथ में। हमारे भाई लोग आ रहे हैं सारे।
गाइस इसमें ना 3-4 राइडर्स तो ऐसे हैं यार, प्रो लेवल के राइडर्स हैं यार, अपने नीज के साथ यार वो अपना एल्बो भी लगा देते हैं यार बेंड पे। तो मेरे लिए भी यार इट्स लाइक फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस है जब मैं इतने प्रो राइडर्स के साथ राइड कर रहा हूँ। हम लोग जब भी मतलब दिल्ली में राइड करते थे तो वी यूज्ड टू राइड नॉर्मली लाइक 80-90, 100 एंड मैक्स, बट यहाँ पे अभी दे आर नॉट राइडिंग एनीथिंग बिलो 140-150। ठीक है, ये भी थोड़ा सा अलग सा एक्सपीरियंस है। रूट बहुत प्यारा है गाइस ये भाई, बहुत हरिद्वार मत्था टेक के वापस आते हैं। भाई जा रहा है शराफत से, अभी आग लगाएगा आगे जाके। भाई तो चीखे निकाल दी, चीखे। गाइस नज़ारे देखो, नज़ारे बहुत प्यारे हैं यार, मतलब एकदम शांति, प्रॉपर पंजाब में राइड कर रहे हैं हम लोग। मज़ा आ गया यार, सो फार सो गुड। बस गुरु जी कृपा रखें, आगे भी बढ़िया जाए, सभी में मिसहैपनिंग ना हो यार। मतलब ऑलमोस्ट 200 चलेगी देरी भी है। सही है, सही है। 250 पे चला रहे हैं। हाँ 250 से ऊपर ही जा रहे होंगे भाई। अंकल जी कह रहे हैं कि इतनी तेज क्यों चलाते हो। हाँ डैम्पर नहीं होता ना, खत्म था। हाथ भी छूट गया था। अरे बहुत गंदा झटका बजा था। क्या कर रहे हो? थोड़ा रोम से भाई पूरे घुटने लगा दिए थे हैं। जगह देखो गाइस, जगह बहुत ही बढ़िया है भाई। पता चले कल सबके चलान आ रहे हो। अजय पिछली ईयर में चला रहा, बर्ड उड़ी थी बड़ी वाइट, ये हेलमेट यहाँ उड़ रही है। फ्यूल आधा हो गया ऑलमोस्ट। हाँ हाँ मेरा भी आधा हो गया यार। इसमें अरे देरी होगी तो 10-12 की। एक भाई का दूसरे भाई के लिए प्यार। कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस ये चलाने का? बहुत बढ़िया, बस थोड़ा सा हाइट ज्यादा नी ड्रैग नहीं हो रहा इसमें। अच्छा, तो बेसिकली भैया ने अभी ये जो छोटी सी रोड रोलर कहते हैं इसको, छोटा सा वो चलाया भाई ने। अच्छा, अब चला रहे हम क्या रोड रोलर। बढ़िया लग रहा है भाई, मजा आ गया इसका। आओ आओ, बहुत इजीली चढ़ोगे। बैठो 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 बैठो। सो गाइस अभी आगे का प्लान ये है कि शायद यहीं से भी हम लोग वापस निकल जाएंगे। पहले प्लान अभी हो रहा था कि थोड़ा सा और आगे जाएंगे, 30-40 किलोमीटर और का स्टेज मारेंगे, बट अभी आई थिंक दे ऑल हैव डिसाइडेड दिस के यहीं से वापस निकलते हैं अभी। तो ऑन द वे भी जाके बीच में भी रुकेंगे एक जगह पे, तो आई थिंक जहाँ पे विल हैव आवर ब्रेकफास्ट। भाई कुछ करना है, चीयर्स ये वो कुछ।